गाइस, जिस हिसाब से हमारी हरकतें और कांड बढ़ते जा रहे हैं उस हिसाब से हम जल्दी हेडलाइन बन के रह जाएंगे। अब आप लोग ही बताओ, जेट इंजन बन सकता है क्या? नहीं ना। क्या कह रहे? जेट इंजन बनाने का बोल रहे हैं। हाँ तो बनाएंगे ना। जब क्या बना हुआ है? अबे जब पब्लिक ने बोला करने का तो करने का। नहीं, हेडलाइन बन जाओगे। लेके जा इसको। गाइस यार क्या बनाना है? जेट इंजन। तो चलो आज की इस वीडियो के अंदर बनाते हैं जेट इंजन। अबे सालो सच में फट सकता है। सब्सक्राइब कर देना, चालू करते हैं। हमारे तो खून में ही टाइटेनियम है। आप ऐसा कुछ भी घर पे करने की कोशिश मत कीजिएगा।